जय श्री राम सभी भाइयों को। जैसे कि हमें पढ़ाया गया विमान की खोज किसने की, राइट ब्रदर्स ने। नहीं साहब, ये सरासर गलत है। विमान की खोज हमारे हिंदू धर्म के महर्षि भारद्वाज ने सैकड़ों वर्ष पहले एक विमान शास्त्र ग्रंथ लिखकर कर दी थी, जिसमें 300 से भी अधिक विमान बनाने की विधि थी। ये महर्षि भारद्वाज जी का विमान शास्त्र ग्रंथ महाराष्ट्र के शंकर बापू तलपड़े जी के हाथ लग गया था, तो इन्होंने पूरे 300 विधि पर शोध किया और सबसे कम संसाधन में बनने वाला विमान 1895 में तैयार किया और मुंबई की धूलपट्टी चौराहे पर उड़ा दिया। जब इसकी खबर अंग्रेजों को लगी, तब उस समय अंग्रेजों का शासन था, तो उन्होंने शंकर बापू तलपड़े जी से ये विमान जब्त कर लिया और उनके दोनों हाथ काट दिए थे, क्योंकि उन्होंने कह दिया था कि ये विमान आप ले जा रहे हैं, पर इससे भी अच्छा विमान बनाने की विधि मुझे याद है।